घुंगुड़ी बा स्नोरिंग यह माने होची जे लोकटी बहुत खुशी रे सोईची यह भूल धारणा। स्नोरिंग होची गोटे रोग एटा हुए कहीं आपणकर जदि श्वास नली शोला बेले बंद हुए ताहले आपण निश्वास नेला बेले साउंड आसे। यार बहुत गुड़े कारण अच्छी बट मोस्ट इंपोर्टाट कारण होची घुंगुड़ी मारिबा रोग बा जोटा को आमे कहू ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया। तेणु जदि आपण दरकार बेसी अधिका घुंगुड़ी मारुचंती राति रे बारंबार परिस्रा उठुचंती राति रे तंटी सुखी जाउची उठिकी पानी पीवा को पड़ुची बा राति रे निद ठीक होउनी सकाळु मुंड बिंधुची सकाळु सब बेले हालिया लगुची दिन रे बसिला बेले निद माडुची वीकनेस लगुची टायर्ड लगुची छोट छोट जिनस भूली जाउचंती बा सब बेले चिड़चिड़ माडुची एवं आपणकर ओजन अधिका रु अधिका बढ़ी चली। तेणु यही सब क्षेत्र में निजको चिकित्सित पाई ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया को देखंतु